अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। हमारे आसपास कभी कभी कुछ ऐसा हो रहा होता है जिसका हमें इल्म नहीं होता। वो या तो कोई नेचुरल चीज़ होती है या आर्टिफिशियल, लेकिन वो असली हो या नकली, वो वीडियो कैमरे या ऑडियो रिकॉर्डिंग में ज़रूर सेव हो जाती है। फ्रेंड्स, आज हम कुछ ऐसी ही नेचुरल या आर्टिफिशियल यानी कि असली या नकली आवाज़ों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि ये कहाँ से आती है या कहाँ से आ रही है और किस चीज़ की है। और मज़े की बात तो ये है कि मेरे साथ भी कई बार ऐसा हुआ है कि कुछ अजीबोगरीब आवाज़ें मैंने सुनी हैं, लेकिन इनकी तफसीलात जानने से पहले बहुत ही मोहब्बत से अपने फ्रेंड से रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि न्यू वीडियो जब भी अपलोड हो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, कुछ आवाज़ें ऐसी होती हैं जो नेचुरल होती हैं, यानी कि कुदरती तौर पर हमें सुनाई देती है, जबकि कुछ आवाज़ें ऐसी होती हैं जो हम खुद बनाते हैं, यानी कि किसी इंस्ट्रूमेंट से या इक्विपमेंट से हमको डेवलप करते हैं। आज के इस टेक्नोलॉजी के दौर में आप किसी भी ऑडियो या वीडियो को बहुत ही आसानी से एडिट कर सकते हैं। दुनिया के कुछ हिस्सों में अजीब व गरीब आवाज़ें सुनी गई हैं। उनकी हकीकत क्या है आपको थोड़ी ही देर में पता चल जाएगा, लेकिन पहले ज़रा ये आवाज़ें आप खुद सुनें और गौर करें कि ये आवाज़ें किस चीज़ की हैं या कहाँ से आ रही हैं या इन आवाज़ों के आने की वजूहात क्या हैं। ज़रा गौर से सुनिएगा। Did you hear a loud boom earlier today? Several people heard and felt a loud noise around 12:30 Central Time this afternoon. News Channel 7's Tyler Allender joins us live in the studio. And Tyler, is any word on what it was? Ron, with Tyndall Eglin and NSA Panama City nearby, we're no stranger to loud booms from time to time. This particular one seems to be a mystery, though, but I heard and felt it. crazy, man. Where's that noise coming from?
आपको इन आवाज़ों से क्या लगता है कि क्या ये फेक हैं या रियल हैं, यानी कि असली हैं या नकली हैं? देखें, आसमान से जो आवाज़ें आ रही हैं वो तो फेक हैं, क्योंकि वो एक प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं। ये आवाज़ें लोगों को मुतवज्जा कर रही हैं और लोगों को सोचने पे मजबूर कर रही हैं कि क्या ये एलियंस हैं या नाउज़ुबिल्लाह खुदा का कहर है, जबकि ऐसा नहीं है। प्रोजेक्ट का असल मकसद लोगों को गुमराह करना है और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर यानी कि NWO की तरफ ले जाना है। और ये किसके लिए तैयारी की जा रही है आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। अब ज़रा इन आवाज़ों को सुने और गौर से सुने। फ्रेंड्स, कुछ मज़ाहिब के अकीदे के मुताबिक दोज़ख ज़मीन के अंदर है। इस वीडियो में भी आपको कुछ ऐसा ही दिखाया गया है। आप लोग ये आवाज़ें सुन के लाजमी डर गए होंगे, क्योंकि ये आवाज़ें हैं ही इतनी खौफनाक। चलें अब इसकी हकीकत जानते हैं। जब गवर्नमेंट ये चाहती है कि कोई भी उनके काम में मदाखलत ना करे, दखल अंदाजी ना करे या उनके राज तक ना पहुंच सके, तो इस तरह की अफवाहें उड़ा दी जाती हैं ताकि कोई भी डर के मारे उन जगहों के आसपास भी ना फटके। आपने इन आवाज़ों को सुना है। क्या आप इस जगह पर जाना पसंद करेंगे? क्या आप इस जगह की गहराई में जाएंगे? नहीं जाएंगे। मैं भी नहीं जाऊंगा। कोई क्यों अपने आप को खतरे में डाले कि वहाँ पता नहीं क्या चीज़ हो। अब आप समझे। इसकी मिसाल ऐसी ही है जैसे कब्रिस्तान में रात के वक्त जाना मना किया जाता है। क्या आप जाएंगे कब्रिस्तान रात को 12 बजे के बाद अकेले? आप या मैं कभी भी अकेले नहीं जाएंगे, क्योंकि कब्रिस्तान में रात को जाने से मुताल्लिक इतना डर बिठा दिया गया है लोगों के दिलों में कि अगर कोई जाएगा भी और वहाँ पे हवा की आवाज़ भी आएगी तो वो डर जाएगा। जबकि कब्रिस्तान में रात को ना जाने की वजह यह है कि वहाँ रात को आमिल या जादू टोना करने वाले लोग चिल्लाकशी करते हैं। इसके अलावा गैर कानूनी काम भी होते हैं। लेकिन अब तकरीबन लॉ इन्फोर्समेंट्स ने ये सब काम ख़त्म करवा दिए, लेकिन फिर भी दिल में एक डर तो रहता है। फिर भी वहाँ जाने से हम डरेंगे कि ये दिल में शक जो बैठ गया है। फ्रेंड्स, ये जो वीडियोस आपने देखी हैं इनको बिल्कुल भी सीरियस मत लीजिएगा। ये सब फेक है और हकीकत से इसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो एक हकीकत है, क्योंकि उस हकीकत का गवाह मैं खुद हूँ, क्योंकि ये मेरे साथ हुआ कुछ यूँ दोस्तों कि मैं अपनी रिकॉर्डिंग हैंड्स फ्री के थ्रू करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आसपास खामोशी हो। लेकिन एक बात है जो मुझे काफ़ी दिनों से परेशान कर रही है। मैंने उसके ऊपर काफ़ी रिसर्च भी करी, उसके काफ़ी क्लूज़ को भी चेक किया। वो एक अजीब व गरीब किस्म की आवाज़ है।
आप लोग ज़रा ये आवाज़ खुद सुने और ये बताएं मुझे या समझाए कोई कि ये आवाज़ें हैं किस चीज़ की। ज़रा सुनिएगा गौर से। अगवा कर रहे हैं, किडनैप कर रहे हैं, एब्डक्ट कर रहे हैं, इस तरह की जो वीडियोस होती हैं नाज़रीन, अगवा कर रहे हैं, किडनैप कर रहे हैं, एब्डक्ट कर रहे हैं, इस तरह की जो वीडियोस होती हैं नाज़रीन, अगवा कर रहे हैं, किडनैप कर रहे हैं, एब्डक्ट कर रहे हैं, इस तरह की जो वीडियोस होती हैं नाज़रीन, अगवा कर रहे हैं, किडनैप कर रहे हैं, एब्डक्ट कर रहे हैं, इस तरह की जो वीडियोस होती हैं नाज़रीन, ये किस चीज़ की आवाज़ है? जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था तब ये आवाज़ मुझे नहीं सुनाई दी, और ये आवाज़ अक्सर मेरी रिकॉर्डिंग में आप लोग सुनेंगे। ऐसा लगता है कि जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो मेरे पास आकर। अगर किसी को यकीन नहीं आता, कोई इस बात पे यकीन नहीं करता, तो जो भाई एडिटर हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वो मुझे इसकी कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दे दें, या ख़ुद किसी सॉफ्टवेयर से चेक करें कि ये किस चीज़ की आवाज़ है, ताकि मैं मुतमईन हो जाऊँ कि मैं अपने रूम में अकेला ही होता हूँ। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर मैं उस एंटिटी से कम्युनिकेट ज़रूर करूँगा, और वो भी आपसे लाजमी शेयर करूँगा। आज की वीडियो कैसी लगी लाइक करके आगाह ज़रूर करिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।